और जो है माशाल्लाह ये मेरा बेटा है आमिर और ये डॉक्टर साहब हैं। काला दंदिया निकाला दूसरा। हाँ दूसरा, ये हमारे साहबजादे ने दूसरा दंदिया निकाला माशाल्लाह। को ये माशाल्लाह, और ये वीआईपी डाडी का वीआईपी साइज जबरदस्त। स्ट्राइक माशाल्लाह, गुड स्ट्राइक हमारे तला भाई। ये माशाल्लाह ये गिस्सर लगा है अभी। मैं तो फेंक ही बिल्कुल जड़ में रहा हूँ किनारे पे भाई डोर। ये गिस्सर